दोस्तों, क्या आप जानते हैं ज़्यादातर कुत्तों की पूंछ क्यों काटी जाती है? डॉग यानी कि कुत्तों का सबसे वफादार जानवर माना जाता है, लेकिन कुत्तों से जुड़ी कई बातें आप नहीं जानते होंगे। जैसे कि आपको पता है कि कुत्तों की पूंछ क्यों काटी जाती है? ये सुनने में थोड़ा डरावना ज़रूर लगता है, लेकिन आपने कई कुत्तों को देखा होगा कि जिनकी पूंछ कटी हुई होती है, लेकिन आप यह नहीं जानते होंगे कि ऐसा क्यों किया जाता है। चलिए आपको बताते हैं कि कुत्तों की पूंछ क्यों काटी जाती है। कुत्तों के लिए पूंछ बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि इसका इस्तेमाल वो दूसरे कुत्तों के साथ साथ इंसानों से कंप्यूटेशन यानी संवाद करने के लिए करते हैं, और बिना पूंछ के कुत्ते अपनी भावनाओं को प्रकट नहीं कर पाते। साथ ही कुत्ते अपनी पूंछ का इस्तेमाल दौड़ते समय संतुलन बनाए रखने के लिए और तैरते समय भी करते हैं। कुत्तों की पूंछ काटी जाती है, और किसी भी जानवर की पूंछ काटने की प्रक्रिया को डॉगिंग कहा जाता है। इसके अलावा कुत्तों के कान भी काटे जाते हैं, और जिसे कॉपिंग कहा जाता है। कुत्तों की पूंछ काटने के पीछे कई कारण बताए गए हैं, जैसे कुत्तों की पीठ को मजबूत करने और उनकी गति बढ़ाने और चोट लगने से बचाने के लिए कुत्ते की पूंछ काटी जाती है। लेकिन आधुनिक समय में इन्हें खूबसूरत बनाने के लिए भी ऐसा किया जाता था। इसके अलावा जो गार्ड कुत्तों होते हैं, उनके मामले में कोई हमलावर उनकी पूंछ को पकड़कर उसे खींच सकता है और उन्हें नुकसान पहुंचा सकता है। प्राचीन रोम में कुत्तों की पूंछ काट दी जाती थी, और ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि लोगों को लगता था कि पूंछ काटने से रेबिन का खतरा कम हो जाता है। हालांकि अब वैज्ञानिकों ने यह साफ कर दिया कि रेबिन का कुत्तों की पूंछ से कोई संबंध नहीं है। इसके अलावा जो शिकारी कुत्ते होते हैं, उनकी पूंछ उन्हें चोट से बचाने के लिए काटी जाती है, क्योंकि दौड़ते समय पूंछ हिलने से उन्हें चोट लग सकती है, इसलिए भी ऐसा किया जाता है। लेकिन कुत्तों की पूंछ काटने को लेकर कई देशों में कानून भी बनाए गए हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, बेल्जियम, फिनलैंड में कुत्तों की पूंछ काटना गैर कानूनी है। लेकिन अफसोस भारत में इस बात पर कोई प्रतिबंध नहीं है। तो दोस्तों, अब आपको अच्छे समझ आ गया होगी कुत्तों की पूंछ किन किन वजह से काटी जाती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए। तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो पसंद नहीं आया तो वीडियो को डिसलाइक करो, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल पर लिखे सब्सक्राइब बटन क्लिक, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।